Hello everyone, welcome to my channel Let's Learn. Today I am going to teach you another topic of psychology, that is prosocial behavior. This topic comes under applied social psychology. So let's get started with the introduction. Prosocial behavior is broadly concerned with the acts that are seen as helpful, positive and promoting positive human relating. जो prosocial behavior है वो broadly concerned है human beings के positive, helpful and promoting nature की तरफ. Many authors differentiate between helping behavior, prosocial behavior and altruism. ये तीनों अलग अलग चीजें हैं. Helping is the broadest term including all forms of interpersonal support. An example of helping is the behavior of a salesperson, such that informing a customer of the important feature of a CD player. In this case, helping is a part of role obligation of the salesperson. अब हेल्पिंग जो है वो हम बचपन से सीखते हैं, यानी कि हमें अपने फ्रेंड्स की हेल्प करनी है, पीयर ग्रुप की हेल्प करनी है, ये हमसे बचपन से हम इस प्रोसेस को सीखते हैं. तो इस एग्जांपल में सेल्स पर्सन का ये एक रोल था कि लोगों की हेल्प करनी है. प्रोसोशल बिहेवियर रिफर्स टू बिहेवियर दैट इज कैरिड आउट टू बेनिफिट अदर पर्सन. इट इज ड्रिवन बाय सेल्फिश इगोइस्टिक रीजन. द अल्टीमेट गोल ऑफ दिस इगोइस्टिकली मोटिवेटेड behavior is to benefit oneself, however it exclude all paid activities in the service sector. Prosocial behavior में कोई paid reward नहीं होता, इसमें हम अपनी egoistic reason से दूसरों की help करते हैं, यानी कि अगर हम किसी की help करेंगे तो हमें लोगों से praises मिलेंगी, यानी कि तारीफें मिलेंगी और हम अपने दूसरों के नज़रों में बहुत महान बन जाएंगे, इसलिए हम prosocial behavior हमें आता है बचपन से. Altruism refers to behavior that is carried out to benefit others without anticipation of any kind of reward. It is driven exclusively by empathy, focuses on the other person's well-being and finding a solution to his or her problem. Altruism में क्या होता है, हम दूसरे लोगों की help करते हैं लेकिन अपना reward की इच्छा ना रखते हुए. अब यहाँ पे एम्पैथी क्या है, जब हम दूसरों के पेन को फील करते हैं, यानी कि खुद को उनके सिचुएशन में प्लेस करके देखते हैं तो हम उनके जैसा सोचने लग जाते हैं और उनकी हेल्प करने में अपनी खुशी ढूंढते हैं, यानी कि हमें अच्छा लगता है उनकी हेल्प करना, हम अपना कोई रिवॉर्ड नहीं चाहते उसमें. ऑल्ट्रिज्म बिहेवियर मस्ट इंक्लूड बेनिफिट अनदर पर्सन, दूसरे पर्सन का बेनिफिट होना चाहिए. बी परफॉर्म वॉलेंटरीली, हम उसमें खुद इन्वॉल्व होने चाहिए, यानी कि हमें खुद से सामने वाले पर्सन की हेल्प करने का मन है. बी परफॉर्म इंटेंशनली, हम इंटेंशनली मतलब दिल से हेल्प करना चाहते हैं. बी परफॉर्म विदाउट एक्सपेक्टेशन ऑफ रिवॉर्ड, बिना किसी रिवॉर्ड की इच्छा के हम दूसरे वाले पर्सन की हेल्प करते हैं. फॉर एग्जाम्पल हेल्पिंग अदर पीपल बाय वॉलंटियरिंग योर टाइम इन अ रेप क्राइसिस सेंटर वुड बी कंसिडर्ड ट्रूली ऑल्ट्रिस्टिक इफ यू सोल एम वॉज टू जेन्युइनली हेल्प अदर्स. हाउएवर इफ यू आर वॉलंटियरिंग इन ऑर्डर टू हैव एन इम्प्रेसिव एंट्री ऑन योर CV, the ultimate goal would be therefore be to increase your own welfare and thus the volunteering would be considered egoistically motivated. मतलब अगर आप एक rape crisis center में help कर रहे हो अपने दिल से, तब तो वो altruism कहलाएगा क्योंकि आप उसमें कोई अपना reward नहीं चाहते. लेकिन अगर आप reward की वजह से अपने CV में add करने के लिए कि हाँ मैंने भाई help की है उसके लिए, दिखाने के लिए लोगों को, then वो एक prosocial behavior में आएगा. Hogg and Vaughan 2008 argue that the study of prosocial behavior includes altruism. Barron 2012 defines prosocial behavior as helpful action that benefits other people without necessarily providing any direct benefit to the person performing the act. Hogg और Vaughan 2008 के according इन्होंने prosocial behavior को altruism में merge कर दिया, यानी कि prosocial behavior includes altruism. और Barron defines prosocial behavior as helpful action that benefits other people without necessarily providing any direct benefit to the person performing the act and may even involve risk to the person who helps, and thus in this view prosocial behavior includes altruism behavior as well. अब अगर आप कहीं help करने जा रहे हो, like murder case में आप help करने जा रहे हो, किसी का murder हुआ है तो police आपको भी उसमें culprit मान सकती है, तो आप बिना किसी risk factor के ध्यान में रखते हुए उस पर्सन की हेल्प कर रहे हो तो ये भी तो एक ऑल्ट्रिज्म हुआ. लेकिन हो सकता है आप अपनी वाहवाही लूटने के लिए वहाँ पे जा रहे हो, तो प्रोसोशल बिहेवियर और ऑल्ट्रिज्म को इन्होंने यहाँ पे मर्ज कर दिया. वॉलंटरी एक्शन एम टू बेनिफिट अदर्स सच एज शेयरिंग, डोनेटिंग, केयरिंग, कम्फर्टिंग एंड हेल्पिंग, बैट्सन 1998, आर ऑल कंसिडर्ड एज पार्ट ऑफ प्रोसोशल बिहेवियर. जैसे कि हम किसी की मान लो ब्लड डोनेट कर रहे हैं, हम
हमें एक सर्टिफिकेट मिलता है कि अगर हमें बाद में कभी ब्लड की जरूरत पड़ेगी तो हमें मिल जाएगा ब्लड। तो ये एक तरीके से प्रोसोशल बिहेवियर के अंडर आ गया कि आप अपनी हेल्प के लिए दूसरों की हेल्प कर रहे हो ना, एक रिवॉर्ड मिलेगा ना आपको बाद में उसका, अब ये ऑल्ट्रिज्म नहीं रहेगा। फिर थ्योरेटिकल एक्सप्लेनेशन, इवोल्यूशनरी पर्सपेक्टिव। अकॉर्डिंग टू द थ्योरी ऑफ इवोल्यूशन प्रपोज बाय चार्ल्स डार्विन, आर जेनेटिकली डिटरमाइंड फिजिकल एट्रीब्यूट और ट्रेट दैट हेल्प्स एन इंडिविजुअल सर्वाइव विल बी पास्ड ऑन टू द नेक्स्ट जनरेशन। अब चार्ल्स डार्विन के अकॉर्डिंग अगर किसी पर्सन में ट्रेट है जो उसको हेल्प करते हैं सर्वाइव करने में दूसरी स्पीशीज के कंपैरिजन में, तो वो ट्रेट उसकी आगे वाली जनरेशन में पास ऑन होंगे। इवेंचुअली इंडिविजुअल्स विद द एट्रीब्यूट विल बिकम मोर न्यूमरस देन दोज विदाउट। अब उस ट्रेट के साथ यानी कि उस एट्रीब्यूट के साथ जो लोग होंगे वो बढ़ते जाएंगे उनके नंबर्स, और बिना ट्रेट वाले लोगों के नंबर्स कम होते जाएंगे। डार्विन रिकॉग्नाइज दैट अल्ट्रुइज्म बिहेवियर पोज्ड अ प्रॉब्लम फॉर हिज थ्योरी। अब डार्विन समझ चुका था कि जो ऑल्ट्रिज्म वाला थ्योरी है वो उसकी थ्योरी को कॉन्ट्रोडिक्ट कर रहा है। इफ एन ऑर्गेनिज्म एक्ट ऑल्ट्रिस्टिकली इट में डिक्रीज इट्स ओन रिप्रोडक्टिव फिटनेस। दिस इज नोन एज द पैराडॉक्स ऑफ ऑल्ट्रिज्म एंड अकॉर्डिंग टू नेचुरल सिलेक्शन इट शुड नॉट एग्जिस्ट बट इट डज। अब नेचुरल सिलेक्शन यानी कि चार्ल्स डार्विन की थ्योरी है उसके अकॉर्डिंग ऑल्ट्रिज्म एग्जिस्ट नहीं करना चाहिए, लेकिन वो एग्जिस्ट करता है क्योंकि चार्ल्स डार्विन का मानना है अगर लोग ऑल्ट्रिस्टिकली दूसरों की हेल्प करने लग जाएंगे तो उनकी खुद की जीन्स तो घटना शुरू हो जाएंगी। परहैप्स द मोस्ट कंपेलिंग सोशल बायोलॉजिकल थ्योरी इज दैट ऑल्ट्रिज्म हैज इवॉल्व बिकॉज इट इज बेनिफिशियल फॉर द वेलफेयर ऑफ द स्पीशीज। अब ऑल्ट्रिज्म क्यों हमारा इवॉल्व करता है, क्योंकि किसी एक पर्टिकुलर जीन या फिर डीएनए के लिए वर्क नहीं करता, पूरी स्पीशीज के लिए वर्क करता है। द थ्योरी ऑफ ग्रुप और मल्टी लेवल सिलेक्शन, विल्सन एंड सोबर 1994। मल्टी लेवल सिलेक्शन थ्योरी एक्सप्लेन्स द इवोल्यूशन ऑफ ऑल्ट्रिज्म बाय कंसिडरिंग द एक्शन ऑफ नेचुरल सिलेक्शन नॉट ऑन एन इंडिविजुअल बट ऑन एन ग्रुप लेवल। ग्रुप सिलेक्शन स्टेट दैट इफ टू ग्रुप्स आर इन डायरेक्ट कॉम्पिटिशन विद वन अनदर द ग्रुप विद द लार्जर नंबर ऑफ ऑल्ट्रिस्ट विल हैव एन एडवांटेज ओवर अ ग्रुप ऑफ मेनली सेल्फिश इंडिविजुअल। Groups that cooperate better may have outperformed such that survived and reproduced more than those that did not. अब यहाँ पे विल्सन एंड सोबर ने 1994 में एक स्टडी किया था मल्टी लेवल सिलेक्शन पे। यहाँ पे हम सिंगल सिलेक्शन के बजाय ग्रुप सिलेक्शन की बात कर रहे हैं। इसमें क्या होता है, अगर एक ग्रुप में बहुत सारे ऑल्ट्रिस्टिक लोग हैं, मतलब वो कुर्बानी देने वाले लोग हैं, यानी कि अपना सोचे बिना ग्रुप के बारे में सोचते हैं, तो वो ग्रुप ज्यादा चलेगा इन कंपैरिजन टू उस वाले ग्रुप के जिसमें ज्यादा सेल्फिश लोग होंगे। किन सिलेक्शन थ्योरी, आल्सो नोन एज इंक्लूसिव फिटनेस थ्योरी, डब्ल्यू डी हैमिल्टन फर्स्ट प्रपोज द थ्योरी इन 1963 एंड नोटेड दैट इट प्लेज अ रोल इन द इवोल्यूशन ऑफ ऑल्ट्रिज्म। द थ्योरी स्टेट दैट पीपल हैव इवॉल्व टू फेवर अदर्स हु आर जेनेटिकली रिलेटेड टू देम, दैट देयर इज अ प्रेफरेंस फॉर हेल्पिंग ब्लड रिलेटिव्स बिकॉज दिस विल इंक्रीज द चांसेस फॉर द हेल्पर genes to pass on a successive generation. Now, according to kin selection theory, W.D. Hamilton is saying ki people tend to help those people who are genetically related to them rather than who are strangers. मतलब strangers की help नहीं करना prefer करते, genetically जो हमारे से related है यानी कि हमारे siblings, cousin, हमारे genes है जिनमें, उनको हम help करने की कोशिश करते हैं जिससे कि generations में हमारे gene pass on होते रहें। For example, I may be willing to endanger myself by alerting my sibling when there is a predator nearby. Even if my own shouting makes the predator more likely to see me, although this behavior puts me at a risk, it has the potential to result in greater replication of the gene that I carry than if I kept quiet and one or more of my sibling were killed. यहाँ पे एग्जांपल दिया है कि अगर प्रीडेटर हमारे आसपास है तो मैं चिल्लाऊंगी और मैं अपनी कुर्बानी दे दूंगी जिससे कि मेरा सिबलिंग या फिर मेरे जेनेटिकली रिलेटेड जो पर्सन है वो बच जाए और मेरे जीन्स पास ऑन होते रहे फर्दर जनरेशंस में। फॉर एग्जांपल, व्हेन थ्रेटन्ड बाय प्रीडेटर्स, स्क्विरल्स आर मच मोर लाइकली टू वांट जेनेटिकली रिलेटेड स्क्विरल्स विद हुम दे लिव देन अनरिलेटेड स्क्विरल्स और दोज फ्रॉम अदर एरियाज। सिमिलरली across a wide variety of human cultures, relatives receive more help than non-relatives, especially if the help involves considerable cost,
सच एज बींग अ किडनी डोनर। अब जो किन सिलेक्शन थ्योरी है वो स्क्विरल्स में बहुत ज्यादा देखी जाती है। अगर आसपास प्रेडेटर है तो स्क्विरल्स अपने आसपास के एरिया वाले या फिर जेनेटिकली रिलेटेड स्क्विरल्स को हेल्प करेंगी, रादर देन जो उनके एरियाज के नहीं है या फिर उनसे जेनेटिकली रिलेटेड नहीं है। ये बहुत ज्यादा ह्यूमंस में भी देखा जाता है। अगर मान लो आपको किसी को किडनी डोनेट करनी है तो आप अपने रिलेटिव को करोगे रादर देन किसी स्ट्रेंजर को। रेसिप्रोकल ऑल्ट्रिज्म। इन द अर्ली 1970s अ स्टूडेंट ऑफ हैमिल्टन बाय द नेम ऑफ रॉबर्ट ट्राइवर्स केम अप विद एन आर्ग्यूमेंट एज टू हाउ नॉन रिलेटिव कुड एंगेज इन अपेरेंटली ऑल्ट्रिस्टिक एक्ट्स। रेसिप्रोकल ऑल्ट्रिज्म माइट बी लाइकन टू यू स्क्रैच माई बैक and I'll scratch yours. According to this principle, people are likely to help strangers if it is understood that the recipient is expected to return the favor at some time in future. अब 1970s के अराउंड क्या हुआ, हैमिल्टन का एक स्टूडेंट था रॉबर्ट ट्राइवर्स, उसने ये आर्ग्यूमेंट किया कि नॉन रिलेटिव्स के बीच एक हेल्पिंग ऑल्ट्रिस्टिक एक्ट कैसे ग्रो करता है। अगर मान लो मैंने आपको कभी ब्लड दिया, मुझे पता है कि आप इन फ्यूचर कभी मुझे जरूरत पड़ी ब्लड की तो यू विल गिव इट बैक टू मी, तो इस हिसाब से गिव एंड टेक वाला यहाँ पे प्रोसेस चल रहा है। यू स्क्रैच माई बैक एंड आई स्क्रैच योर्स, ये प्रोवर्ब है। अकॉर्डिंग टू दिस प्रिंसिपल पीपल आर लाइकली टू हेल्प स्ट्रेंजर इफ इट इज अंडरस्टूड दैट द रेसिपियंट इज एक्सपेक्टेड टू रिटर्न द फेवर एट सम टाइम इन फ्यूचर। By helping others, we both increase our chances to survival and reproductive success and help other increase their chances to survival too. Principle के according हम अपने survivals भी increase करते हैं society में और सामने वाले person के भी increase करते हैं। Over the course of evolution, those who engage in reciprocal altruism should be able to reproduce more other than those who do not, thus enabling this kind of altruism to continue. Many animals also engage in reciprocal altruism. Birds emit an alarm to nearby birds to warn them of a predator even at a potential cost of themselves. Dolphin may support sick or injured animal by swimming under them and pushing them to the surface so they can breathe. Male baboons threaten predators and guard the rear of the troop as it retreats. कुछ birds में भी देखा जाता है reciprocal altruism की तुम मेरी help करो मैं तुम्हारी help करूँ। Dolphins में होता है ये, अगर कोई dolphin सांस नहीं ले पा रही है तो दूसरी वाली dolphin उसको push करके surface पे ले आएगी जिससे वो breathe कर सके। Travers 1983 believes that reciprocal helping is most likely to evolve in a species when certain conditions exist. Three of these conditions are social group living, so that individual have ample opportunity to give and receive help. Mutual dependence, in which species survival depend on cooperation, and the lack of rigid dominance hierarchies, so that reciprocal helping will enhance each animal's power. अब यहाँ पे तीन हमें वो दिए हुए हैं points, किनकी वजह से reciprocal help grow करेगी किसी society में। सोशल ग्रुप लिविंग, अगर सोशल ग्रुप लिविंग है जिससे कि इंडिविजुअल के पास एम्पल अपॉर्चुनिटी है अपने जो उसने फेवर किया है उसको रिसीव करने की और बार बार फेवर करने की। म्यूचुअल डिपेंडेंस, एक दूसरे पे डिपेंडेंट होना, इन विच स्पीशीज सर्वाइवल डिपेंड ऑन कोऑपरेशन, मतलब सब कोऑपरेट करके चलेंगे तो एक दूसरे पे डिपेंड होंगे तो वो कोऑपरेट करके चलेंगे और रेसिप्रोकल हेल्पिंग ग्रो करेगा। एंड लैक ऑफ रिजिड डोमिनेंस हायरार्कीज, हायरार्की कम होंगी तो सब लोग इक्वल रहेंगे, इक्वल पावर में रहेंगे तो रेसिप्रोकल हेल्पिंग एनहांस करेगी। दीज सोशियो बायोलॉजिकल मैकेनिज्म क्रिएट द पोटेंशियल फॉर एन ऑल्ट्रिस्टिक जीन दैट कैन बी पास्ड ऑन विद इन अ रिलेटिवली आइसोलेटेड ग्रुप। ट्विन स्टडीज हैव ऑल्सो प्रोवाइडेड सम एविडेंस दैट ऑल्ट्रिज्म मे बी इनहेरिटेड। रुस्टन एट ऑल 1986 कंडक्टेड अ स्टडी ऑफ 1400 adult twins and found evidence that genes for altruism may be inherited. यहाँ पे हमें कुछ नहीं बताया, सिर्फ इतना बताया है कि ये potential create करता है socio biological mechanism कि जो हमारा altruistic gene है वो pass on हो सकता है। Developmental perspective. According to these theories, individuals generally become more altruistic as they mature and there is a change from extrinsic to intrinsic motivation. During this process, Baltar Sharavani and Raviv 1981 proposed that altruism and pro-social behavior develops in six stages. Ab developmental perspective ke according, jo hamara altruistic behavior hai, wo badhta jata hai jaise jaise hum mature hote hain.
जिससे हमारा एग्रेशन होता है वो भी बढ़ता जाता है एज के साथ, वैसे ही ऑटिस्टिक बिहेवियर भी बढ़ता जाता है एज के साथ। स्टेज वन, चिल्ड्रन हेल्प बिकॉज ऑफ कंप्लायंस विद अथॉरिटी एंड बाय कंक्रीट रिवॉर्ड्स और पनिशमेंट। जब बच्चे छोटे होते हैं तो अपने बड़ों की बात मान के, वेदर दे आर टीचर, देयर पेरेंट्स और देयर एल्डर सिबलिंग्स, उनकी बात मानते हैं, सिर्फ उनकी बातों को फॉलो करते हैं और दूसरों की हेल्प करते हैं। उनसे ये चीजें करवाने के लिए हम उन्हें रिवॉर्ड देते हैं, जैसे कि चॉकलेट्स, टॉफी। अगर उन्होंने हेल्प नहीं की या फिर किसी को मारा तो उस चीज को वो आगे ना करे, उसके लिए पनिश करते हैं। स्टेज टू, हेल्पिंग इज स्टिल मोटिवेटेड बाय कंप्लायंस विद अथॉरिटी, हाउएवर कंक्रीट रिवॉर्ड्स आर नो लॉन्गर नेसेसरी। स्टेज टू में अभी भी जो बच्चे हैं वो अथॉरिटी की बात मान के दूसरों की हेल्प कर रहे हैं, लेकिन उनको एक्सटर्नल रिवॉर्ड अब नहीं दिए जा रहे हैं। स्टेज थ्री, चिल्ड्रन आर बिगनिंग टू हेल्प बेस्ड मोर ऑन इंटरनल मोटिवेशन बट कैन स्टिल बी मोटिवेटेड बाय कॉन्क्रीट रिवॉर्ड्स। अब स्टेज थ्री में बच्चे अपनी मोटिवेशन से, मतलब उनको खुद से लग रहा है कि हाँ मुझे किसी की हेल्प करनी चाहिए, तो वो हेल्प कर रहे हैं, लेकिन इस वक्त भी बच्चे तो बच्चे होते हैं, अभी भी उनको कॉन्क्रीट रिवॉर्ड से लालच देके उनसे अच्छे काम करवाए जाते हैं, जिससे कि वो ग्रेजुअली सीखे अपने मेच्योरिटी तक। स्टेज फोर, चिल्ड्रन हेल्प अदर्स ड्यू टू सोशल नॉर्म्स एंड कॉन्क्रीट रिवॉर्ड्स एंड नॉन कॉन्क्रीट रिवॉर्ड्स। तो स्टेज फोर में जो बच्चे हैं वो सोसाइटी को देख के, यानी कि सोसाइटी के प्रेशर की वजह से दूसरों की हेल्प करते हैं, लेकिन इस वक्त उन्हें किसी रिवॉर्ड की जरूरत नहीं होती। स्टेज फाइव, चिल्ड्रन हेल्प अदर बेस्ड ऑन देयर इंटरनलाइज प्रिंसिपल ऑफ म्यूचुअल सोशल एक्सचेंज। स्टेज फाइव में जब हम दूसरों की हेल्प करेंगे तो दूसरे हमारी हेल्प करेंगे, इस पॉइंट को ध्यान में रखते हुए बच्चे एक दूसरे की हेल्प करते हैं। स्टेज सिक्स, चिल्ड्रन हेल्प अदर बेस्ड ऑन द डिजायर टू बेनिफिट अनदर पर्सन विदाउट एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्सटर्नल रिवॉर्ड। स्टेज सिक्स में बच्चे दूसरों की हेल्प करते हैं बिना किसी एक्सटर्नल रिवॉर्ड की इच्छा रखते हुए। ऑल्ट्रिज्म एट दिस स्टेज इज हेल्पिंग, दैट इज फर्स्ट पॉइंट, सेल्फ चूजन रादर देन चूजन बाय कंप्लायंस और एक्सटर्नल अथॉरिटी। इस स्टेज पे बच्चे खुद से हेल्प करते हैं, उनकी अथॉरिटी का इसमें कोई रोल नहीं होता। सेकेंड पॉइंट, सेल्फ री इन्फोर्स रादर देन एक्सटर्नली री इन्फोर्स। सोशियो साइकोलॉजिकल एक्सप्लेनेशन ऑफ प्रो सोशल बिहेवियर। नॉर्म थ्योरी, सोशल नॉर्म्स आर रूल्स एंड एक्सपेक्टेशन विद विच अ सोसाइटी गाइड्स द बिहेवियर ऑफ इट्स मेंबर। नॉर्म थ्योरी में सोसाइटी सिखाती है उसके मेंबर्स को कि कैसे बिहेव करना है। सोशल नॉर्म्स कुड बी वेरी पावरफुल इन शेपिंग बिहेवियर एज पीपल डू नॉट जस्ट एक्ट इन देयर ओन इंटरेस्ट बट ऑल्सो बिकॉज ऑफ कन्फॉर्मिटी टू सोशल नॉर्म। जो सोशल नॉर्म है वो हमारा बिहेवियर शेप करने में बहुत बड़ा रोल प्ले करता है, क्योंकि लोग सिर्फ अपने बिहेवियर के अकॉर्डिंग एक्ट नहीं करते सोसाइटी में, कई कई बार सोसाइटी को देख के भी एक्ट करते हैं। Many prevalent pro-social norms are acquired in early life through social learning and identification with role models. Okay, जब हम छोटे होते हैं तो हम धीरे धीरे ये सब चीजें सीखते हैं, जैसे कि अगर कोई बच्चा चोरी करता है तो वो अपने आसपास की सराउंडिंग को देख के ही सीखता है, और अगर कोई किसी की फैमिली बहुत अच्छी है, बहुत अच्छी बातें सिखाने वाली है, मॉरल वैल्यूज को फॉलो करती है, तो वो बच्चा वैसे वैसे ही ग्रो करने लग जाता है। नॉर्म्स ऑफ सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, द नॉर्म ऑफ सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी स्टेट्स दैट वी शुड हेल्प व्हेन अदर्स आर इन नीड एंड डिपेंड ऑन अस। एक्टिंग On this norm, adults feel responsible for the health and safety of children. अब norm of social responsibility में क्या है? हमें दूसरों की help करनी चाहिए जब उन्हें हमारी need है या फिर कोई person हमारे ऊपर dependent है। अब इसमें example दिए हुए हैं कि जो adults होते हैं feel responsible, वो responsible होते हैं बच्चों की health के लिए और उनकी safety के लिए। Teachers have sense of duty and obligation to their students. अपने students के through उनकी duty होती है उनको सही राह दिखाना। And police and firefighters believe they must help even at the risk of their own lives. अपनी जान को जोखिम में डाल के उनको दूसरों की help करनी है। This social responsibility norm requires help givers to render assistance regardless of the recipient worthiness and without an expectation of being rewarded. अब जैसे doctors pledge लेते हैं कि हम help करेंगे सब victims की regardless वो कोई culprit है या फिर कोई चोर है, उन्हें इससे मतलब नहीं होता, उन्हें सिर्फ help करनी होती है। लेकिन however people apply this norm usually selectively as people think give people what they deserve. लेकिन ऐसा नहीं हो पाता क्योंकि हमारी society practical है, हम वही देते हैं दूसरों को जो वो डिजर्व करते हैं। इफ दे आर विक्टिम ऑफ सर्कमस्टांसेस सच एज नेचुरल डिजास्टर देन बाय ऑल मींस बी जेनरस।
अगर कोई नेचुरल डिजास्टर के शिकार हो गए हैं लोग, तो हम सोचेंगे कि हाँ बहुत, मतलब हम उनको एम्पेथाइज करेंगे कि हाँ बहुत दुखी होंगे, हमें उनकी हेल्प करनी चाहिए। इफ दे सीम टू हैव क्रिएटेड देयर ओन प्रॉब्लम्स इज दैट बाय लेजीनेस। अगर कोई बहुत लेजी है और पढ़ता नहीं है, लिखता नहीं है, एग्जाम में जाके अगर वो हेल्प करने के लिए हमें बोलेगा भी, तो हम उसकी हेल्प नहीं करेंगे, क्योंकि हमें पता है पहले से इतना लेजी है, कुछ मेहनत तो करी नहीं है और अब हेल्प लेने आ गया। देन द नॉर्म सजेस्ट दैट दे डोंट डिजर्व हेल्प, थस हेल्पिंग बिहेवियर सीम टू बी क्लोजली रिलेटेड टू आर एट्रीब्यूशन। वो हम पे डिपेंड करता है, हमारे एट्रीब्यूशन पे डिपेंड करता है कि हम उस पर्सन को वर्दी सोचते हैं कि वो हेल्प करने के लायक है या नहीं। नॉर्म्स ऑफ रेसिप्रोसिटी, गोल्डनर 1960। वी फील मोरली ऑब्लाइज टू हेल्प दोज हु हेल्प अस सच दैट पीपल शुड बी पेड बैक फॉर वट एवर दे गिव अस। द नॉर्म ऑफ रेसिप्रोसिटी इज बेस्ड ऑन मेंटेनिंग फेयरनेस इन सोशल रिलेशनशिप। अब जो ये नॉर्म ऑफ रेसिप्रोसिटी है, वो ये कहता है कि हमें, जो लोग हमें हेल्प करते हैं, हमें उन्हें हेल्प करनी चाहिए। यानी कि हम बोलते हैं ना कि हम उसका एहसान नहीं रखना चाहते, हम हेल्प करना चाहते हैं, मतलब उनका पे बैक करेंगे, वो नॉर्म ऑफ रेसिप्रोसिटी के अंडर आता है। दिस नॉर्म ऑल्सो एक्सप्लेन्स द डिस्कम्फर्ट दैट पीपल टिपिकली एक्सपीरियंस वेन दे रिसीव हेल्प बट कैन नॉट गिव समथिंग बैक इन रिटर्न। जैसे कि मैंने अभी बताया कि लोग दूसरों का एहसान वापस देना चाहते हैं, यानी कि अगर आपको कभी पैसों की जरूरत थी और आपके फ्रेंड ने दे दिए, तो आप ये सोचोगे कि आगे जाके कभी उसको नीड होगी तो आप भी उसे पैसे दे दोगे। दिस नॉर्म हेल्प्स बिल्ड सोशल कैपिटल सच दैट द सपोर्टिव कनेक्शन ट्रस्ट एंड कॉपरेशन दैट कीप कम्युनिटी मेंबर हेल्दी। ये जो नॉर्म है, ये सोशल कैपिटल बनाने में हेल्प करता है, जिससे कि एक सपोर्ट कनेक्शन बन जाता है, ट्रस्ट बन जाता है लोगों के, कम्युनिटी के मेंबर्स के बीच में। नॉर्म्स ऑफ सोशल जस्टिस, इट स्टिपुलेट्स दैट पीपल शुड हेल्प ओनली व्हेन दे बिलीव दैट अदर्स डिजर्व असिस्टेंस। अब इस नॉर्म के अंडर लोग ये सोचते हैं कि अगर सामने पर्सन डिजर्व करता है हेल्प, तभी उसको हेल्प करनी है। पीपल बिकम एंटाइटल्ड टू द डिजर्विंग लेबल बाय इधर पोजेसिंग सोशली डिजायरेबल पर्सनैलिटी कैरेक्टरिस्टिक। अब वो उन्हीं लोगों को हेल्प करते हैं जो सोशली डिजायरेबल पर्सनैलिटीज हैं, या फिर वो अपने आप को एंगेज करते हैं डिजायरेबल बिहेवियर में। थस अकॉर्डिंग टू द सोशल जस्टिस नॉर्म, इफ गुड पीपल एनकाउंटर अनफॉर्चुनेट सर्कमटांसेस, दे डिजर्व आर हेल्प एंड वी हैव अ ड्यूटी टू रेंडर असिस्टेंस। हम तभी उनकी हेल्प करेंगे इस नॉर्म के अंडर अगर कोई पर्सन सच में उस हेल्प के लायक है तो। नेगेटिव स्टेट रिलीफ मॉडल, सियाल्डिनी बाउमन एंड केंड्रिक 1981। सियाल्डिनी एट ऑल 1981 स्टेट दैट पीपल हेल्प बिकॉज ऑफ इगोइज्म और सेल्फिश मोटिव टू रिड्यूस देयर ओन सैडनेस एंड डिस्ट्रेस ऑन सीइंग द विक्टिम एंड नॉट ड्यू टू ऑल्ट्रुइस्टिक डिजायर टू रिलीव द विक्टिम्स डिस्ट्रेस। तो यहाँ पे सियाल्डिनी और उसके साथ वाले जो एक्सपेरिमेंटर्स हैं, वो ये कहते हैं कि जो पीपल हैं वो हेल्प करते हैं अपने सेल्फिश मोटिव्स की वजह से। यानी कि अगर उन्हें सैड फील हो रहा है किसी विक्टिम को देख के, तो वो हेल्प कर देंगे उसकी और उनका मूड रिस्टोर हो जाएगा, यानी कि वो फिर से हैप्पी हो जाएंगे। तो वो सामने वाले के पेन को रिलीव करने के लिए हेल्प नहीं करते, बल्कि अपना मूड रिस्टोर करने के लिए हेल्प करते हैं। वी डू अ गुड थिंग इन ऑर्डर टू स्टॉप फीलिंग बैड। अकॉर्डिंग टू दिस अप्रोच, इंडिविजुअल्स हु एक्सपीरियंस एम्पैथी व्हेन विटनेसिंग अनदर पर्सन सफरिंग आर इन अ नेगेटिव अफेक्टिव स्टेट वन ऑफ टेम्परेरी सैडनेस और सोरो दैट आर दिस इंडिविजुअल हेल्प इन ऑर्डर टू रिलीव दिस नेगेटिव स्टेट। तो या इस मॉडल के अकॉर्डिंग अगर हम किसी को प्रॉब्लम में देखते हैं, तो हमें खुद को टेम्परेरी सैडनेस फील होती है, तो हम उस इंसान की हेल्प करने की कोशिश करते हैं जिससे कि हमारा जो सैडनेस है वो खत्म हो जाए। बिकॉज हेल्पिंग कंटेन्स अ रिवॉर्डिंग कंपोनेंट फॉर मोस्ट नॉर्मली सोशलाइज्ड अडल्ट्स, इट कैन बी यूज इंस्ट्रूमेंटली टू रिस्टोर मूड। अब यहाँ पे एक एग्जांपल दिया हुआ है, पर्सन ऑब्जर्व्स इमरजेंसी सच दैट एक्सीडेंट नेगेटिव अफेक्ट इंड्यूस्ड सैडनेस हुआ, टेम्परेरी सैडनेस एलिसिट हेल्पिंग बिहेवियर और अदर मूड इलेवेटिंग बिहेवियर टू रिड्यूस ऑन नेगेटिव इफेक्ट एंड मेक हेल्पर फील बेटर। इन क्लासिक एक्सपेरिमेंट सियाल्डिनी एट ऑल 1973, नेगेटिव इफेक्ट वॉज इंड्यूस्ड इन सब्जेक्ट एंड दे वर गिवन एन अपॉर्चुनिटी टू हेल्प अदर्स। बिटवीन नेगेटिव इफेक्ट इंडक्शन एंड हेल्पिंग, हाफ ऑफ द सब्जेक्ट्स रिसीव समथिंग प्लेजरेबल while the others did not।
अब सियाल्टनी के एक एक्सपेरिमेंट में कुछ लोगों का ग्रुप लिया गया, उसमें उनमें नेगेटिव इफेक्ट इंड्यूस किए गए और उनसे बोला गया कि हेल्प करो दूसरों की। लेकिन कुछ लोगों को नेगेटिव इफेक्ट और हेल्प करने के बीच में कुछ प्लेजर दे दिया गया, वाइल द अदर्स डिड नॉट, और कुछ को नहीं दिया गया। दो सब्जेक्ट्स हु डिड नॉट गेट समथिंग प्लेजरेबल हेल्प मोर देन द अदर्स, मतलब उन्होंने ज्यादा लोगों को हेल्प किया जिनको कुछ प्लेजरेबल नहीं दिया गया था नेगेटिव इफेक्ट इंडक्शन और दूसरों की हेल्प करने के बीच में। इट वॉज आर्ग्यूड दैट द प्लेजरेबल इंटरवेंशन रिलीव सब्जेक्ट्स मूड एंड हेंस ऑल्ट्रुइज्म वाज नॉट रिक्वायर्ड टू एलिवेट देयर मूड। एम्पैथेटिक जॉय हाइपोथेसिस, स्मिथ एट अल 1989। अकॉर्डिंग टू दिस थ्योरी प्रोसोशल बिहेवियर इज मोटिवेटेड बाय द पॉजिटिव इमोशन। एम्पैथेटिक जॉय हाइपोथेसिस के अकॉर्डिंग हमारी जो पॉजिटिव इमोशन होती है उसकी वजह से ऑल्ट्रुइस्टिक बिहेवियर ग्रो करता है। और एम्पैथेटिक जॉय, द हेल्पर एंटिसिपेट्स एज अ रिजल्ट ऑफ हैविंग अ बेनिफिशियल इम्पैक्ट ऑन द लाइफ ऑफ समवन इन नीड। जो हेल्पर है वो तब किसी की हेल्प करता है अगर उसे पता हो कि जो मैं हेल्प कर रहा हूँ उसकी वजह से दूसरों की लाइफ में कुछ पॉजिटिव इम्पैक्ट होगा या फिर बेनिफिशियल इम्पैक्ट होगा। अकॉर्डिंग टू दिस थ्योरी इट इज क्रूशियल टू नो इज योर एक्शन विल हैव अ पॉजिटिव इम्पैक्ट। लेकिन जो हेल्पर है उसको पता होना चाहिए कि उसका जो एक्ट है वो सामने वाले पर्सन की लाइफ में एक पॉजिटिव इम्पैक्ट छोड़ के जाएगा। इट इज जनरली ट्रू दैट इट फील्स गुड टू हैव अ पॉजिटिव इफेक्ट ऑन द लाइव्स ऑफ अदर पीपल। एम्पैथी ऑल्ट्रुइज्म हाइपोथेसिस, द एम्पैथी ऑल्ट्रुइज्म हाइपोथेसिस ऑफ बार्टसन एट ऑल 1981 पोजेसेस दैट अडल्ट्स कैन एक्सपीरियंस टू डिस्टिंक्ट स्टेट्स ऑफ इमोशनल अरोजल वाइल विटनेसिंग अनदर सफरिंग, डिस्ट्रेस एंड एम्पैथी। तो अगर अडल्ट किसी को विटनेस कर रहा है पेन में या फिर सफरिंग में, तो दो तरीके के इमोशन अराइज कर सकते हैं, पहला डिस्ट्रेस, दूसरा एम्पैथी। डिस्ट्रेस इन्वॉल्व्स अनप्लीजेंट इमोशन सच एज शॉक, अलार्म, वरी एंड अपसेट एट सीइंग अनदर पर्सन सफर। एम्पैथी हाउएवर एंटाइटल सच इमोशन एज कंपैशन, कंसर्न, वार्म एंड टेंडरनेस टूवर्ड्स द अदर। दीज स्टेट्स ऑफ इमोशनल अरोजल गिव राइज टू डिफरेंट मोटिवेशन बट बोथ कैन लीड टू हेल्पिंग बिहेवियर। दोनों ही इमोशन डिफरेंट मोटिवेशन अरोज करते हैं बट बोथ लीड टू हेल्पिंग बिहेवियर। इफ द बाईस्टैंडर एक्सपीरियंस डिस्ट्रेस एट सीइंग अनदर सफरिंग, ही और शी मे बी मोटिवेटेड टू रिड्यूस दिस डिस्ट्रेस। अगर कोई पर्सन डिस्ट्रेस फील कर रहा है किसी को पेन में देख के, देन वो अपने पेन को कम करने के लिए, अपने डिस्ट्रेस को कम करने के लिए उसकी हेल्प करेगा, तो ये इगोइज्म के अंडर आ जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट, दिस कंट्रास्ट विद द सिचुएशन इन विच अ बाईस्टैंडर एक्सपीरियंस एम्पैथी व्हेन विटनेसिंग द सफरिंग ऑफ अनदर। लेकिन अगर कोई पर्सन सफर कर रहा है, हेल्पर उसको एम्पैथाइज कर रहा है, फीलिंग ऑफ दिस टाइप में कॉज द बाईस्टैंडर टू हेल्प द विक्टिम, बट दिस इज मोटिवेटेड फंडामेंटली बाय द डिजायर टू रिड्यूस द अदर्स डिस्ट्रेस। ऑल्ट्रिज्म, ये ऑल्ट्रिज्म के अंडर आ जाएगा क्योंकि हम दूसरे का पेन कम करने के लिए उसकी हेल्प करेंगे। व्हेन एम्पैथी इज हाई द फ्रीक्वेंसी ऑफ हेल्पिंग बिहेवियर इज ऑल्सो हाई इरिस्पेक्टिव ऑफ वट एवर इट वॉज ईजी टू अवॉइड द सिचुएशन। जब हम अपने आप को सिचुएशन में रख के देखेंगे, यानी कि जब हमारी एम्पैथी हाई होगी तो हम ज्यादा से ज्यादा सोचेंगे सामने वाले पर्सन की हेल्प करने के लिए, नो मैटर आप एस्केप कर सकते हो उस सिचुएशन से इजीली या नहीं। हाउएवर व्हेन डिस्ट्रेस इज हाई द फ्रीक्वेंसी ऑफ हेल्पिंग बिहेवियर ड्रॉप्स ऑफ सब्सटेंशियली। व्हेन एस्केप इज इजी पार्टिसिपेंट्स लीव द सिचुएशन रादर देन अब्सॉर्बिंग द कॉस्ट ऑफ हेल्पिंग। बार्टसन एट ऑल 1983, डिस्ट्रेस कैन बी एलिवेटेड बाय लीविंग द सिचुएशन, एम्पैथी कैन नॉट। जब डिस्ट्रेस ज्यादा होगा तो हमारी हेल्पिंग की जो फ्रीक्वेंसी है वो ड्रॉप कर जाएगी सब्सटेंशियली। जब हम अवॉइड कर सकेंगे सिचुएशन को, तो हम अवॉइड करना ज्यादा पसंद करेंगे उस सिचुएशन को जिसमें हम डिस्ट्रेस फील कर रहे हैं। हम ये भी नहीं सोचेंगे कि हम पर सामने वाले पर्सन को हमारी कितनी जरूरत है। डिस्ट्रेस अगर हम सिचुएशन को लीव करेंगे तो हम थोड़ा टाइम बाद डिस्ट्रेस से निकल जाएंगे, लेकिन एम्पैथी से नहीं। इट वॉज टेस्टेड इन एन एक्सपेरिमेंट बाय बार्टसन एट ऑल 1981
in which students were given the opportunity to help a suffering student Elaine by taking her place in an electric shock experiment. तो बाकी स्टूडेंट्स को ये अपॉर्चुनिटी दी कि तुम एलाइन की जगह ले लो इलेक्ट्रिक शॉक एक्सपेरिमेंट में. स्टूडेंट्स गिवन द इजी अपॉर्चुनिटी टू एस्केप यूजुअली टुक इट, बट इफ दे फेल्ट हाई एम्पैथी फॉर एलाइन दे वर मोर लाइकली टू हेल्प हर आउट. अगर उन्हें एलाइन के लिए हाई एम्पैथी होती तो वो उसकी हेल्प करने जाते. बार्टसन एंड कलीग्स आर्ग्यू दैट एम्पैथी एंगेजेस प्योर ऑल्ट्रुइज्म एंड ओवरराइड सेल्फिश मोटिवेशंस. जो सेल्फिश मोटिवेशंस है उनको ओवरराइड कर जाता है प्योर ऑल्ट्रुइज्म. सोशल एक्सचेंज थ्योरी. अकॉर्डिंग टू सोशल एक्सचेंज थ्योरी पीपल आर मोर लाइकली टू हेल्प इफ देयर कॉस्ट आर मिनिमाइज एंड द रिवॉर्ड्स आर मैक्सिमाइज. अगर हमारी मेहनत कम कर दी जाए बिल्कुल लोगों की हेल्प करने के लिए और हमें रिवॉर्ड्स मैक्सिमाइज कर दिए जाए तो वी आर टेंड टू हेल्प पीपल मोर ऑफन. द कॉस्ट ऑफ हेल्पिंग में इंक्लूड. अब हमारी कॉस्ट क्या क्या इंक्लूड कर सकती है. एफर्ट. हेल्पिंग में भी फिजिकली डिमांडिंग, या तो हमें फिजिकल हेल्प करनी पड़ेगी ज़्यादा. टाइम. वी मे बी लेट फॉर वर्क और एन अपॉइंटमेंट. अगर हम लेट हो रहे हैं किसी अपॉइंटमेंट के लिए तो जाहिर सी बात है हम किसी को प्रॉब्लम में छोड़ जाएंगे कि ये बोलकर कि कोई और हेल्प कर देगा. लेकिन अगर हम फ्री हैं सोचेंगे कि चलो हेल्प कर देते हैं. लॉस ऑफ रिसोर्सेज. वी मे डैमेज क्लोथ्स और लूज अर्निंग्स. तो एक ये कॉस्ट हो गई हमारी. रिस्क ऑफ हार्म. वी मे बी पुट इन फिजिकल डेंजर और सफर पेन. नेगेटिव इमोशनल रिस्पॉन्स. वी मे फील फिजिकली सिक. तो ये हमारे कॉस्ट हैं. अगर इनको मिनिमाइज कर दिया जाए और रिवॉर्ड्स मैक्सिमाइज हो जाए तो लोग एक दूसरे की हेल्प करेंगे मोर ऑफनली. ऑल दीज फैक्टर्स आर वेड अगेंस्ट द बेनिफिट ऑफ हेल्पिंग. कि इन तीन फैक्टर्स के बारे में पहले सोचते हैं और फिर डिसाइड करते हैं कि हेल्प करनी है या नहीं. सोशल अप्रूवल, सेल्फ एस्टीम, पॉजिटिव इमोशनल रिस्पॉन्स. सोशल अप्रूवल में क्या होता है कि जिसकी मैंने हेल्प की वो मेरे लिए मुझे थैंक्स बोलेगा, या फिर जो क्राउड है आसपास वो मुझे प्रेज करेगा या नहीं. सेल्फ एस्टीम. फीलिंग दैट वन पर्सन इज काइंड पर्सन. हम फिर खुद में सोचते हैं मेरी सेल्फ एस्टीम क्या कहती है उस चीज़ से रिलेटेड कि मुझे हेल्प करनी चाहिए या नहीं. पॉजिटिव इमोशनल रिस्पॉन्स. फीलिंग्स सच एज एलेशन एलिसिटेड बाय सक्सेसफुल रेस्क्यू. अगर मैं किसी की हेल्प करती हूँ और वो सक्सेसफुल रहती है तो मुझे अच्छा लगेगा. मैं सोचूंगी मैंने बहुत अच्छा काम किया. पहले इन तीन चीज़ों के बारे में सोचते हैं, उसके बाद सोचते हैं कि हेल्प करनी है या नहीं. इन एडिशन टू द अबव फैक्टर्स द कॉस्ट ऑफ नॉट हेल्पिंग मस्ट बी असेस. दीज कैन इंक्लूड. अगर हम किसी की हेल्प नहीं करते तो उसके क्या क्या कॉस्ट हो सकते हैं जो हमें पे करने पड़ सकते हैं. डिसअप्रूवल. No rewards from victim or crowd. हमें विक्टिम से और क्राउड से कोई रिवॉर्ड नहीं मिलेगा. डैमेज सेल्फ इस्टीम. हम खुद की सेल्फ इस्टीम डैमेज कर लेंगे ये सोचकर कि किसी को हमारी ज़रूरत थी और हम उसकी हेल्प नहीं कर पाए. नेगेटिव इमोशनल रिस्पॉन्स. नॉट हेल्पिंग मे कॉज फीलिंग ऑफ गिल्ट. हमारे साथ कभी कभी ऐसा होता है कि हम किसी की हेल्प नहीं करते फिर घर पर आकर सोचते हैं मैंने अच्छा नहीं किया, मुझे उसकी हेल्प करनी चाहिए थी, और हम गिल्टी फील कर लेते हैं. फैक्टर्स दैट डिटरमाइन प्रो सोशल बिहेवियर. अब हमारा प्रो सोशल बिहेवियर दो फैक्टर्स पे डिपेंड करता है. एक्सटर्नल फैक्टर एंड इंटरनल फैक्टर. एक्सटर्नल फैक्टर मतलब हमारी आसपास की सिचुएशन कैसी है और इंटरनल फैक्टर मतलब हम अंदर से क्या सोचते हैं. एक्सटर्नल सिचुएशन फैक्टर्स. टाइम प्रेशर. हैविंग एटलीस्ट सम टाइम इज इम्पॉर्टेंट फॉर हेल्पिंग बिहेवियर. यानी कि हम किसी स्कूल के लिए या कॉलेज के लिए या फिर ऑफिस के लिए लेट हो रहे हैं तो हम दूसरों की हेल्प करना प्रेफर नहीं करेंगे और हम ये सोच के आगे बढ़ जाएंगे कि बहुत लोग आ रहे हैं पीछे से वो हेल्प कर देंगे. गुड सैमरिटन स्टडी ऑफ डार्ले एंड बार्टसन 1973 शोड दैट सेमिनरी स्टूडेंट हु वर इन हरी प्रिवेंटेड देम फ्रॉम नोटिसिंग समवन एल्स इन ट्रबल. यस. गुड सैमरिटन स्टडी में भी यही हुआ. जो लोग जल्दी में थे उन्होंने इग्नोर कर दिया उस पर्सन को जो प्रॉब्लम में था. 40 स्टूडेंट्स टुक पार्ट इन एन एक्सपेरिमेंट विच वॉज ऑस्टेंसिबली अ स्टडी ऑन रिलीजियस एजुकेशन एंड वोकेशन. इन वन बिल्डिंग दे कम्प्लीटेड अ क्वेश्चनेयर देन दे वर इंस्ट्रक्टेड टू गो टू अनदर बिल्डिंग टू गिव इधर अ टॉक ऑन जॉब और अ टॉक ऑन द पैराबल ऑफ द गुड सैमरिटन. तो अब यहाँ पे क्या हुआ, 40 स्टूडेंट्स को बताया नहीं गया कि हम एक प्रोसोशियल एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं. उन्हें सिर्फ ये बताया गया कि हम रिलीजियस एजुकेशन एंड वोकेशन के ऊपर एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं जिससे कि वो अपना प्रोसोशियल बिहेवियर जानबूझकर शो ना करें. कि जो हमारा एक्सपेरिमेंट है उसके रिजल्ट एकदम क्लियर हो, फेयर हो. तो यहाँ पे क्या हुआ, एक बिल्डिंग में 40 स्टूडेंट्स ने एक क्वेश्चनेयर
कंप्लीट किया और फिर उनसे कहा गया कि आप दूसरी बिल्डिंग में जाओ। द पार्टिसिपेंट वर टोल्ड टू हरी बट टू डिफरेंट डिग्रीज। ऑन द वे टू द सेकेंड बिल्डिंग अ कॉन्फेडरेट वॉज हंस्ड ओवर अ एले इन पेन साइट इन क्लियर नीड ऑफ हेल्प। अब जब फर्स्ट बिल्डिंग से सेकेंड बिल्डिंग की तरफ सारे पार्टिसिपेंट्स जा रहे थे तो उनसे बोला गया कि यू हैव टू हरी, लेकिन उनको डिफरेंट डिफरेंट टाइम पीरियड दिया गया कि आपको 5 मिनट में पहुंचना है, किसी को आधे घंटे में पहुंचना है, किसी को 10 मिनट्स में पहुंचना है। उस बिल्डिंग में जाते वक्त, यानी कि सेकेंड बिल्डिंग में जाते वक्त, किसी फ्लोर पे एक कॉन्फेडरेट था, यानी कि जो एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं उनकी टीम से, वो हंस ओवर एले, मतलब बहुत पेन साइट पे देख उसने दिखाया खुद को जबकि वो पेन में था नहीं, एंड इन क्लियर नीड ऑफ हेल्प। फर्स्ट द रिसर्चर फाउंड दैट इट डिडंट मैटर वेदर द पार्टिसिपेंट वर गोइंग टू टॉक अबाउट वोकेशन और अबाउट द पैरेबल ऑफ द गुड समैरिटन। सेकेंड, द हरी वेरिएबल वॉज सिग्निफिकेंटली कोरिलेटेड टू द हेल्पिंग बिहेवियर, दैट इज द मोर द पार्टिसिपेंट वर इन हरी द लेस हेल्पिंग बिहेवियर दे डेमोन्स्ट्रेटेड। अब इससे कन्फ्यूजन ये निकला कि इससे कोई फर्क नहीं पड़ता जो हमारा पार्टिसिपेंट या फिर स्टूडेंट है वो पैरेबल ऑफ गुड समैरिटन के बारे में बात करने जा रहा था या फिर रिलीजियस वोकेशन के बारे में। अब जो हरी वेरिएबल था उसका बहुत इम्पैक्ट पड़ा हमारी एक्सपेरिमेंट पे, कि जो लोग जल्दी में थे उन्होंने हेल्प नहीं किया और जिन लोगों के पास टाइम था उन्होंने उस पर्सन की हेल्प की। प्रो सोशल मॉडलिंग। अकॉर्डिंग टू सोशल लर्निंग थियोरिस्ट, ऑब्जर्वेशनल लर्निंग और मॉडलिंग कैन इन्फ्लुएंस द डेवलपमेंट ऑफ हेल्पिंग इन एटलीस्ट टू वेज। अकॉर्डिंग टू प्रो सोशल मॉडलिंग, बाय दिस मॉडल चिल्ड्रन कैन डेवलप at least two ways of helping. Number one, it can initially teach children how to engage in helpful action. बच्चे सीख जाते हैं कि हमें helpful action करने चाहिए. It can show children what is likely to happen when they actually engage in helpful or selfish behavior. और second चीज, ये बच्चों को ये दिखाता है कि अगर आप किसी की help करते हो या फिर selfish होते हो तो उसके consequences क्या होते हैं? Social rewards such as praise are generally more effective reinforcers than material rewards such as money. Grzegorz 1991. अब जब हम किसी की help करते हैं तो हमें तारीफें ज़्यादा अच्छी लगती हैं, वो ज़्यादा effective होती है rather than हमारी material rewards. Material rewards में कुछ भी हो सकता है, छोटे बच्चों के लिए chocolate, toffee और बड़े लोगों के लिए money. From a learning point of view, it is argued that pro-social behavior is learned in three ways. पेरेंट्स एंड अदर रिवॉर्ड प्रो सोशल एक्ट। अगर छोटे बच्चे कुछ अच्छा काम करते हैं तो उनके पेरेंट्स उन्हें कोई रिवॉर्ड देते हैं। पेरेंट्स एक्ट एज प्रो सोशल मॉडल देमसेल्फ। पेरेंट्स प्रो सोशल मॉडल की तरह एक्ट करते हैं, बच्चे अपने पेरेंट्स को देख के सीखते हैं। इस केस में एक्सपोज चिल्ड्रन टू अदर मॉडल्स हु बिहेव इन प्रो सोशल वेज। हम बच्चों को उन लोगों से एक्सपोज करते हैं जो प्रो सोशल वे में एक्ट करते हैं। ब्रायन एंड टेस्ट 1967 क्रिएटेड अ सिचुएशन वेयर मोटरिस्ट पास्ड अ स्टेशनरी कार वेयर इन वन कंडीशन अ मैन वाज हेल्पिंग अ वुमेन मोटरिस्ट चेंज अ व्हील एंड इन अनदर कंडीशन द वुमेन वाज रिसीविंग नो हेल्प फ्रॉम एनीवन। सेवरल हंड्रेड मीटर्स अलोंग द रोड देयर वाज अनदर वुमेन रिक्वायरिंग हेल्प विद अ पंचर ऑफ द 4,000 passing cars. Brian and Tess found 50% more motorists stopped to help the woman after passing the model than in a second condition where there was no model. अब Brian और Tess की study में क्या हुआ? उन्होंने दो model लिए। Ladies थी जिनकी कार में पंचर हो गया था। पहले उस model को place किया road पर जिसकी help कर रहे थे लोग, यानी कि वो पंचर ठीक करने में। आगे जाके वो model रखा जिसमें कोई help नहीं कर रहा था। तो जो 4000 कार पासिंग थ्रू थी उन्होंने देखा कि कोई हेल्प कर रहा है, तो आगे जाके उन्होंने उस मॉडल की हेल्प की जिसकी कोई हेल्प नहीं कर रहा था। लेकिन जिसमें कोई हेल्प नहीं कर रहा था फर्स्ट मॉडल की, सेकंड वाले में किसी ने हेल्प करने का नहीं सोचा। 50% चांसेस बढ़ गए जब उन्होंने पहले किसी को हेल्प करते हुए देखा, बाद में उन्होंने हेल्प किया, और जब उन्होंने किसी को देखा कि कोई हेल्प नहीं कर रहा तो कोई और हेल्प कर देगा, दूसरों पे बात डाल के वो आगे बढ़ गए। In another study, Sparskin, Liebert and Paulus 1975 were able to increase the pro-social responsiveness of 6-year-old through exposure to positive role models. Some of the children were shown an episode of Lazy in which there was a rescue scene, thus serving as a model for providing help. A second group of children watched a Lazy episode that did not focus on a pro-social theme. A third group watched a humorous episode of the Brady Bunch
Also, without pro-social content, the children were clearly influenced by which TV show they had watched. Those who had viewed the Lazy Rescue episode stopped and spent much more time in trying to comfort hungry puppies than did the children who watched either of the other TV presentation. अब इसमें क्या हुआ, 6 ईयर ओल्ड बच्चों को एपिसोड दिखाए गए. द फर्स्ट एपिसोड फोकस्ड ऑन रेस्क्यू थीम, यानी कि प्रोसोशियल थीम. सेकेंड वाले में वही सेम कैरेक्टर का एपिसोड दिखाया गया, लेकिन उसमें कोई प्रोसोशियल थीम नहीं था. थर्ड एपिसोड जो था वो ह्यूमरस था, ब्रैडी बंच का, उसमें भी कोई प्रोसोशियल थीम नहीं था. तो इस स्टडी में ये पाया गया, जिन बच्चों ने प्रोसोशियल थीम वाला एपिसोड देखा था, उन्होंने ज़्यादा टाइम दिया हंग्री पपीज़ की हेल्प करने में, उनको फीड कराने में, और रादर देन द चिल्ड्रन हु वॉच्ड विदाउट प्रोसोशियल थीम एपिसोड्स. The number of bystanders, the bystander effect. The case of Kitty Genovese is often cited as an example of bystander effect. The bystander effect is the finding that the greater the number of bystanders who witness an emergency, the less likely anyone of them is to help. Bystander effect में क्या बता रहे हैं कि अगर कोई person problem में है और वहाँ पे बहुत सारे लोग witness हैं, मतलब बहुत सारे लोग देख रहे हैं, तो सबके मन में ये आता है कि मैं हेल्प क्यों करूं, कोई और हेल्प कर देगा. कंसिडर द अनयूजुअल केस ऑफ किलिंग ऑफ 28 ईयर ओल्ड कैथरीन किटी गेनोवेज इन न्यूयॉर्क सिटी एट अबाउट 3 AM ऑन मार्च 13th, 1964. हर अटैकर विंसन स्टैब एंड सेक्सुअली असोल्टेड हर विद इन अ फ्यू यार्ड्स ऑफ हर अपार्टमेंट बिल्डिंग इन द बोरो ऑफ क्वींस. ड्यूरिंग द स्ट्रगल विद हर असाइलेंट किटी स्क्रीम्ड, ओ माई गॉड, He stabbed me. Please help me. अब इस केस में क्या हुआ, एक 28 ईयर ओल्ड लेडी थी जिसका नाम था कैथरीन किटी गेनोवेज. न्यूयॉर्क सिटी में रात के 3 बजे के आसपास 13 मार्च को 1964 में एक अटैकर जिसका नाम था विंसन मोजली, उसने अटैक किया लेडी को. एक बार वो चिल्लाई, कोई मुझे बचाओ, इसने मुझे स्टैब कर दिया है, हेल्प मी. बट नो वन रिस्पॉन्डेड, किसी ने रिस्पॉन्स नहीं किया. द स्ट्रगल कंटिन्यूड, उसका स्ट्रगल चलता रहा अपने आप को बचाने के लिए. एक बार किटी ने अपने आप को बचा भी लिया, किटी ब्रोक फ्री फ्रॉम मोजली बट ही कॉट हर अगेन. जो कल्प्रिट था उसने दोबारा पकड़ लिया उसे, स्टैब्ड हर सेवरल मोर टाइम्स, और बहुत बार उसको स्टैब किया एंड इवेंचुअली किल्ड हर, और फिर उसको मार दिया. बाद में जब न्यूज़पेपर में रिपोर्ट आई गेनोवेज की डेथ की, तो पता चला कि 38 विटनेसेस ने देखी थी उसकी स्टैबिंग, और किसी ने पुलिस को फोन नहीं किया, ना उसे बचाने की कोशिश की. लेटेन एंड डार्ले हाइपोथेसाइज दैट पैराडॉक्सिकली इट माइट हैव बीन द लार्ज नंबर ऑफ बाईस्टैंडर्स 38 दैट विटनेस्ड मर्डर एंड लेड टू अ फेलियर टू हेल्प. In one laboratory study, Darley and Latane, 1968, participants sat in separate booths. As they listened to each other, one of the participants ostensibly had a seizure. The experimenters manipulated how many other participants the subject believed there were. Latane and Darley, 1970, developed a step-by-step description of how people decide whether to help in an emergency. The 5 steps are. अब वो 5 स्टेप क्या है जब लोग सोचते हैं कि हमें हेल्प करनी चाहिए या नहीं. नोटिसिंग एन इवेंट, इन ऑर्डर फॉर पीपल टू हेल्प दे मस्ट नोटिस दैट एन एमरजेंसी हैज अकर्ड. ऑब्स्टेकल्स टू नथिंग एन एमरजेंसी इंक्लूड डिस्ट्रैक्शन एंड सेल्फ कंसर्न. इफ पीपल आर डिस्ट्रैक्टेड और आर कंसर्न बाय देयर ओन सेल्फ, देन इट इज लेस लाइकली दैट दे विल नोटिस एन इमरजेंसी. अब यहाँ पे क्या हुआ कि अगर कोई इमरजेंसी है, लोग अपने बारे में ज़्यादा सोचते हैं कि हमें चोट लग जाएगी, या फिर कोई हमें प्रॉब्लम ना हो जाए, हमारे कपड़े गंदे ना हो जाए, हमें ना कोई हार्म हो जाए, तो लोग हेल्प नहीं करते, यानी कि अपने बारे में सोचते हैं, उस इमरजेंसी के बारे में नहीं सोचते. इंटरप्रेटिंग एन इवेंट एज एन इमरजेंसी, वंस यू हैव नोटिस समथिंग इज हैपनिंग, द सेकेंड स्टेप इज टू इंटरप्रेट द मीटिंग इज ऑफ द इवेंट. Is it an emergency or not? There may be many obstacles why people may not interpret the event as an emergency. इस पॉइंट में क्या होता है कि कोई इमरजेंसी है, वो आपको इमरजेंसी नहीं लगती. कोई प्रॉब्लम हुई है लेकिन वो आपको इमरजेंसी नहीं लगती, तो आप इंटरप्रेट करोगे कि मुझे हेल्प करनी चाहिए या मेरी जरूरत है या नहीं. Ambiguous situation. Few people encounter emergencies on a regular basis. How someone interprets these ambiguous situation can be decisive.
In 1993, in the United Kingdom, a two-year-old boy named James Bulger was dragged out of a shopping mall kicking and screaming by two 10-year-old boys who beat him to death. 61 people said they had seen the boys dragging Bulger out of the mall, but none intervened. As one witness said, he thought the boys were older brothers taking a little one home for ambiguous events, then people in group will gain false reassurance from each other and convince each other that nothing is wrong. अब इसमें क्या हुआ ambiguous situation में कि एक 2 साल के बच्चे को जिसका नाम था James Bulger, 10 साल के दो लड़के उसको kick कर रहे थे और उसपे चिल्ला रहे थे, drag कर रहे थे उसे mall से बाहर. इस सारी situation को 61 people ने witness किया. लेकिन उनमें से एक ने बोला कि मुझे लगा दो बड़े भाई हैं और वो घर ले जाने के लिए उस छोटे बच्चे को मार रहे हैं. तो सबने अपने आप को कन्विंस कर लिया कि हाँ ऐसा ही होगा, फॉल्स रीअश्योरेंस कर लिया कि हाँ ऐसा ही होगा, कुछ गलत नहीं है, तो लेट्स जस्ट इग्नोर इट. प्लूरलिस्टिक इग्नोरेंस. प्लूरलिस्टिक इग्नोरेंस इज द फिनोमिना वेयर बाय बाईस्टैंडर अज्यूम दैट नथिंग इज रॉन्ग इन एन इमरजेंसी बिकॉज नो वन एल्स लुक कंसर्न्ड. People often look to others for clues about how to behave. We think that others might know something that we don't know. If others do not react to an event, we conclude that there is not an emergency because otherwise they would be reacting. This greatly interferes with the interpretation of the event as an emergency and therefore reduces helping. This was demonstrated in a study by Letain and Darley in 1970, where suspects were sitting in a room when white smoke began pouring out of vent. The more other participants there were in the room, the less likely anyone was to seek help and the longer they took to do so. अब pluralistic ignorance में क्या हुआ कि अगर कुछ गलत हो रहा है तो हम सब अपने आसपास लोगों की तरफ देखते हैं कि कोई कुछ कर रहा है या नहीं, या फिर सबके रिएक्शन क्या है. हम ये सोचते हैं कि हमें कम पता है, उन्हें ज़्यादा पता है, हमसे अगर कुछ गलत होता तो वो रिएक्ट करते, इसीलिए हम भी चुप रह जाते हैं और हम रिएक्ट नहीं करते. एक स्टडी में जिसमें लेटेन एंड डार्ले 1970 में सस्पेक्ट्स बैठे हुए थे एक रूम में, एक वेंट से वाइट स्मोक आने लगा. जितने ज़्यादा लोग वहाँ पे थे उतना ही कम उन्होंने हेल्प के लिए सीख किया और उतना ही टाइम उन्हें हेल्प लेने जाने में लगी. अज्यूमिंग रिस्पॉन्सिबिलिटी. द थर्ड स्टेप इज टेकिंग रिस्पॉन्सिबिलिटी फॉर प्रोवाइडिंग हेल्प. द ऑब्स्टेकल टू दिस स्टेप इज कॉल्ड डिफ्यूजन ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी. द फिनोमिनन whereby each bystander sense of responsibility to help decrease as the number of witnesses increase. In crowds, people think perhaps someone else will help, perhaps someone else has already helped for her, with everyone thinking that someone else will help or has helped, nobody helps. अब assuming responsibility में क्या हुआ कि हम अपनी responsibility नहीं समझते क्योंकि हम अकेले तो witness नहीं है, बहुत सारे लोग witness है, तो किसी ने help कर दी होगी या फिर कोई कर देगा, और इस चक्कर में कि कोई कर देगा help, कोई कर रहा होगा, कोई भी help नहीं करता. Fourth point, knowing how to help. The fourth stop is deciding how to help. Having assumed the responsibility to help, the person must now figure out what to do. An obstacle to offering direct help is a feeling of lack of competence. People don't feel qualified to help, or they think that somebody else is more qualified to help than they are. People who don't feel competent to offer direct help can still offer indirect help, which involves calling someone else to help. In the age of cell phones, offering indirect help is quite easy, and it may often be the wisest and safest course of action. Physical injuries are best handled by people with medical training, such as ambulance workers. Dangerous situations are best handled by people with proper training, such as police officers. Staged motorist problems are best handled by people with proper training, such as highway patrol. Calling others for help is still being helpful. अब फोर्थ पॉइंट में क्या होता है कि हमें नहीं पता कि हमें कैसे हेल्प करनी है. हमें मान लो अगर किसी को इंजरी हुई है, हमें नहीं पता उसको क्या ट्रीटमेंट देना चाहिए, या फिर किसी को हार्ट अटैक के सिम्टम है तो हमें नहीं पता उसको कैसे ट्रीट करना है या फिर कैसे उसका फर्स्ट एड देना है, तो हम इसमें सोचते हैं कि किसी को बुलाना ही बेहतर होगा
रादर देन हम उसमें अपनी कोशिश करें और हमसे लेट हो जाए हम, या फिर हमसे कोई गलती हो जाए हेल्प करने में, तो हम प्रेफर करते हैं किसी को कॉल करना। जैसे कि अगर कोई इंजरी हुई है तो हम एम्बुलेंस को कॉल करेंगे, अगर कोई डेंजरस सिचुएशन है तो हम पुलिस को कॉल करेंगे, और अगर कोई गाड़ी में प्रॉब्लम है तो हम हाईवे पेट्रोल को कॉल करेंगे। लेकिन कॉलिंग अदर्स फॉर हेल्प इज ऑल्सो हेल्पफुल नेचर। फिफ्थ पॉइंट, डिसाइडिंग टू इम्प्लीमेंट द हेल्प। द फिफ्थ एंड फाइनल स्टेप इज टू टेक एक्शन बाय ऑफरिंग हेल्प। देयर आर ऑब्स्टेकल्स टू हेल्पिंग एट दिस स्टेप ऑल्सो। वन ऑब्स्टेकल इज कॉल्ड ऑडियंस इनहिबिशन। पीपल डोंट वॉन्ट टू फील लाइक अ फूल इन फ्रंट ऑफ अदर्स इफ दे ऑफर हेल्प एंड द पर्सन डज नॉट वॉन्ट हेल्प। पीपल ऑल्सो माइट नॉट हेल्प इफ द कॉस्ट आउटवे द बेनिफिट्स। फॉर एग्जाम्पल, पीपल माइट नॉट वॉन्ट टू गेट their hands or clothes dirty or they might not have enough time. अब फिफ्थ पॉइंट में क्या होता है कि अगर मान लो किसी को आपकी हेल्प नहीं चाहिए और आप जाके इतने सारे लोगों में उसे बोलते हो कि मैं आपकी हेल्प कर सकता हूँ और वो मना कर दे, तो यू विल फील इंसल्टिंग। तो इस सब को सोच के कोई भी आगे नहीं बढ़ता कि हमें हेल्प करनी चाहिए या नहीं। या फिर जो आपका कॉस्ट है, यानी कि आपकी जो मेहनत है वो हेल्प में ज़्यादा लग रही है इन कंपेरिजन टू रिवॉर्ड। आपका टाइम खर्च हो रहा है ज़्यादा, आपके क्लोथ्स और हैंड्स डर्टी हो रहे हैं। कल्चरल डिफरेंसेस ऑफ हेल्पिंग बिहेवियर एंड द बाईस्टैंडर इफेक्ट डेटा शोज दैट इंडिविजुअलिस्ट सोसाइटीज कंटेन लूज बॉन्ड बिटवीन इंडिविजुअल्स, कॉजिंग इंडिविजुअल्स टू हैव द नोशन टू लुक फॉर देमसेल्फ, कॉजिंग एन इंडिपेंडेंस रिवॉर्ड। पोजोली एंग एंड गिनी 2012। दिस डिफर्स फ्रॉम नॉन community bond, thus causing an increase in bystander and their willingness to help during a certain situation. इस डेटा से हमें पता चलता है कि इंडिविजुअल सोसाइटी में लूज बॉन्ड है इंडिविजुअल्स के बीच में, causing individuals to have notion to look for themselves, causing an independence. और इस वजह से लोगों में independence आती है कि हमें अपनी help खुद ही करनी है। This differs from non-individualist society. पूरी सोसाइटी को एक लेके चलते हैं, इसमें पर्टिकुलर इंडिविजुअल का कोई रोल नहीं होता, बिकॉज non-individualist society have been shown to contain a closer community bond. इसमें एक क्लोज बॉन्ड होती है लोगों के बीच में, thus causing an increase by in bystanders and their willingness to help during a certain situation. और जब हमारे बीच की बॉन्ड अच्छी होती है तो फिर जो आसपास के लोग होते हैं वो हमारी हेल्प करने में ज़्यादा इच्छुक होते हैं। अब ये एक फ्लो चार्ट दिया हुआ है पूरी लेटेन एंड डार्ले की स्टडी को मेमोराइज करने के लिए कि इमरजेंसी होती है, फिर स्टेप वन होता है नोटिस करते हैं हम या नहीं, फिर इंटरप्रिटेशन, सेकंड स्टेप इंटरप्रिटेशन, थर्ड स्टेप टेक रिस्पॉन्सिबिलिटी फॉर प्रोवाइडिंग हेल्प, स्टेप फोर डिसाइड हाउ टू हेल्प एंड स्टेप फाइव प्रोवाइड हेल्प। इनके बीच में जो ये पर्पल बॉक्सेज में है ये हमारे ऑब्स्टेकल्स है कि क्या क्या ऑब्स्टेकल्स आते हैं। If you guys have any problem regarding pro-social behavior, you can ask me by commenting in the comment section below. And thanks for watching. Don't forget to like, share, and subscribe. Have a good day.